तुम ये सुनकर चौंक जाओगे, जो रिसर्च करने पे मुझे पता चला कि डायनासोर आज भी जिंदा हैं। डायनासोर आज भी धरती पे हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि वे सारे महाद्वीपों पर रह चुके थे। जब डायनासोर विकसित होना शुरू हुए थे तब हमारी जमीन सारी आपस में जुड़ी हुई थी, जिसे वैज्ञानिक पैंजिया कहते थे। समय के साथ जमीन टूटकर अलग होने लगी। आज से करीब 6.5 करोड़ साल पहले एक विशाल उल्कापिंड टकराने से डायनासोर की सारी प्रजाति खत्म होने लगी। लेकिन उस वक्त सारे डायनासोर खत्म नहीं हुए। जो पंखों वाले डायनासोर थे वे बच गए, और आज हम जितने भी पक्षी देखते हैं जैसे कबूतर, तोता, वो आज के दौर के डायनासोर हैं, जिनमें आज भी उन्हीं का डीएनए पाया जाता है। अब कमेंट में बताओ, तुमने कल डायनासोर देखा था?